चलें। जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमजद मलिक और आज का हमारा विज़िट 26 अप्रैल 2025 फैसलाबाद का जी हुसैन गोट एंड कैटल फार्म का हमारा विज़िट है। और आज हम आपको इस फार्म का इंशाल्लाह मुकम्मल इंट्रोडक्शन करवाएंगे। ये हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं जी, बड़े प्यारे भाई हैं। आप इनसे कुर्बानी के एनिमल बिला झिझक जनाब ख़रीद सकते हैं। कार्गो इंशाल्लाह अल पाकिस्तान होगा जी। आप खुद भी अगर इस इलाके का, इस फार्म का विज़िट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। हमारे साथ हैं जी आज की वीडियो में छोटू गोट फार्म के ऑनर। आप इधर आओ जी, मेरे पास इधर आओ। छोटू गोट फार्म के ऑनर हमारे साथ मौजूद हैं जी, मोहम्मद हुसैन साहब, ठीक है। और इन्हें बकरियों का बड़ा शौक़ है जी। इनके इंशाल्लाह एक चैनल भी हम बनाने जा रहे हैं। उस चैनल के ऊपर भी आपको गोट्स के हवाले से अपडेट मिलेगी, उनकी खुराक और उनकी मेडिसिन के हवाले से और ब्रीड के हवाले से। इंशाल्लाह बहुत जल्द छोटू गोट फार्म फैसलाबाद पे जनाब आपको मक्खी चीनी बकरियां नज़र आएंगी। यहाँ पे जनाब शौक़ होगा मक्खी चीनी का। और हम ये चाहते हैं कि जनाब फैसलाबाद वाले कहीं दूर न जाएं और उनका शौक़ जो है छोटू गोट फार्म पे जनाब पूरा हो जाए। तो अच्छा, आप मुझे ये बताएं कितनी बकरियां लेके आना चाहते हैं? 20 बकरियां। इस बकरी ज़्यादा है यार, बकरियां थोड़ी कम करें। 10 बकरियां, 10 बकरियां, 9 बकरियां और 1 बकरा, जो सुन्नत तरीका है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 9 बकरियां थी और उनके पास 1 बकरा था जिसका नाम था युमन, ठीक है। बकरियों के भी नाम है, अब मुकम्मल नाम मुझे नहीं आते। जमजम, बरका, सुकिया, गलबन, अल्लाह ताला को भी बेशुमार फरमाए। तो इंशाल्लाह जनाब मक्खी चीनी बकरियों का शौक़ बहुत जल्द जनाब इस फार्म पे होगा। तो छोटू गोट फार्म, ये अभी हम नाम ढूंढ रहे हैं। ये चैनल भी बनाएंगे, टिकटॉक के ऊपर भी अकाउंट बनाएंगे इंशाल्लाह, फेसबुक के ऊपर भी पेज होगा। तो बहुत जल्द जनाब हम अनाउंस करेंगे कि छोटू गोट फार्म हो या छोटू बकरियों वाला, ठीक है। ये नाम जनाब हम इंशाल्लाह लेके आ रहे हैं। तो वीडियो प्रॉपर हम नेक्स्ट बनाते हैं, वो वीडियो आएगी यूट्यूब चैनल पंजाब दी शान के ऊपर। थैंक यू जी, मिलते हैं नेक्स्ट खूबसूरत वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।